dear students, I am here again with a new English session, first English session after the summer break. So I hope you enjoyed your summer break and it was like full of new things. We had our first online summer camp. I have given you some holidays homework also. I am receiving with your notebooks in the school, but everybody has not submitted the bags yet and the dates are done now. Next time, whenever we ask for your notebooks, please be very proactive and ready to send it, because you should and you have to leave this attitude. I am just giving you this message just because hum sab abhi tak ye soch rahe the, you know, parents, me being myself talking about my children, so you must also be thinking like this ki abhi summer break ke baad to shayad schools khul jayenge, hum school mein hi jaake padhenge, so and the teacher is going to come to check the notebooks, to kaise hoga. So theek hai, chalne do, jaise chal raha, jitna kaam ho gaya, okay. But now things are not going to change soon, schools are not going to open soon. Ho jayenge, I hope jaldi ho jaye, but things are not getting better. I'm talking about that COVID-19. So we must be very careful, we must stay at home, we must be safe. So due to this, we have asked for your notebooks taki ab aap logo ko ye sochna hai ki yes, we have to do it. And how to do it, class 4 students? Please drop this attitude of being, you know, a layman, like ki haan video aayegi, kisi ka man kiya to dekha, kisi ka man kiya to nahi dekha. No, you have to act it, you have to be back to your school routine. How? You must get up early in the morning. ज़्यादा जल्दी उठने की ज़रूरत नहीं, कोई school वैन नहीं आने वाली है, so उतना time आपके पास बच गया, you can have a good night's sleep. Now get up at 7 or 7:30 because our classes are going to start at 9. You must have got the timetable. So this class, as you have started now, 9 o'clock morning हमारी classes start हो जाएंगी, so you must be ready by 8:30. और आप सब तैयार होकर, you should have a place, a proper spot in your house, that this is my online session, this is my online classroom. So there must be a table, a chair, your notebooks and books should be lying properly, subject wise, class wise, your stationery should be there, whatever you require, and the device basically, वो आप तभी अपने मामा पापा से ले सकते हैं, laptop, iPad or whatever phone is there. So now this should be your schedule from today. आपको कुछ भी ऐसा नहीं करना है कि हाँ उठे अभी आप खुली नहीं और मम्मा ने फोन थमा दिया, लो आपकी वीडियो आई है. नो, दिस इज नॉट द राइट एटीट्यूड. यू हैव टू बी रेडी. आप जब तक ये नहीं सोचोगे ये मेरी स्टडीज, मेरा जो काम है वो हो रहा है, टीचर्स मेरे लिए वीडियोस बना रहे हैं, सो व्हाई नॉट आई पुट सम एफर्ट. ओके, सो प्लीज गेट अप अर्ली एज यू वर यूज टू डू इन अर्लियर टाइम्स, जैसे हम पहले करते थे. उठो, फ्रेश हो जाओ, अपने ऐसे क्लोथ, डोंट वेयर, इट इज़ नॉट लाइक यूनिफॉर्म पहनिए, बट आई एल नॉट सजेस्ट बिकॉज इट्स टू हॉट. वेयर दोज क्लोथ दैट मेक यू फील, दैट मेक्स यू फील हैप्पियर. ऐसे कपड़े पहना जो आपको फ्रेश और अच्छा फील करवाए. यू आर रेडी टू स्टडी, अपना अच्छा सा स्टडी टेबल रेडी करो. दिस इज नॉट मैंडेटरी, स्टडी टेबल नहीं है तो डोंट आर्ग्यू विद योर पेरेंट्स, मुझे तो स्टडी टेबल ला के दो. एक टेबल, एक चेयर, कुछ तो होगा जिसमें आप अरेंजमेंट कर सकें. ओके, हैव एवरीथिंग अराउंड योर सेल्फ. एक अच्छा सा नोट पैड रखो या आपकी रफ नोटबुक, योर नोटबुक शुड बी लाइन दे ताकि आपको जो ज़रूरत पड़े आप तभी रेफरेंस के लिए निकाल सको वहाँ से. सो दिस शुड बी द एटीट्यूड. ना वो समर ब्रेक चला गया, वो पुराने वाला जो कन्फ्यूजन वाला एरा था वो भी चला गया है कि क्या होगा क्या नहीं होगा. जो होगा वी होप एंड वी ऑल होप अच्छा होगा, बट जो है अभी उसको कैसे बेटर करना है आप कर सकते हो. हम करने की कोशिश कर रहे हैं आपके लिए, आप उतने ही अच्छे से पढ़िए. कुछ प्रोज एंड कॉन्स हर चीज़ के होते हैं ना, सो ये भी एक एक्सपीरियंस है. सो एवरीबॉडी, क्लास 4 स्टूडेंट स्पेशली, हम सब एक दूसरे को अच्छे से जानते हैं, हम पढ़ चुके हैं थर्ड क्लास में है ना एक साथ. सो आई नो आप मेरी बात ज़रूर मानेंगे, एक अच्छा सा रेडी कर लेंगे अपने लिए स्पेस घर में, और उसको आप डेकोरेट भी कर सकते हैं ताकि जब ऑनलाइन सेशन हो, बीच में 10 मिनट्स का ब्रेक भी है. दिस इज लाइक अ वेरी हॉट वेदर नाउ डेज, सो आप बीच बीच में यू शुड हैव अ बॉटल रेडी विद एट योर टेबल. पानी पीजिए, हैव समथिंग टू मंच ऑन, कुछ फ्रूट्स या कुछ मंचिंग मटेरियल साथ में रखिए, एंड विद इन 10 मिनट्स आप एंड गो फॉर अ वॉक. बैठे बैठे अगर आप थोड़ा थक जाते हैं, यू फील टायर्ड, जस्ट टेक अ वॉक फॉर 5 मिनट्स, कम बैक, हैव सम वाटर, दैट्स इट. फिर नेक्स्ट क्लास स्टार्ट हो जाएगी.
सो दिस इज व्हाट यू डू. आप भी तो स्कूल में भी तो ऐसे ही करते थे ना, पीरियड ओवर होता था, मैम मे आई यूज अ वॉशरूम, आप वॉशरूम तक जाते थे, घूमते थे, थोड़ा हवा लेकर आते थे ना. सो दिस इज द सेम सिनेरियो. नाउ आई हैव टॉक टू मच अबाउट दिस बिकॉज आई वॉन्ट यू टू बिल्ड अप दैट एटीट्यूड. जब आप ये सब सोचना ही बंद नहीं करेंगे कि ये तो पता खत्म हो जाएगा बाद में देखेंगे, आपको अपना माइंड सेट चेंज करना है दैट नहीं ऐसे ही पढ़ना है मुझे, तो आपको अपनी क्लासरूम खुद क्रिएट करनी है. यू हैव टू डू इट, मेक इट एज ब्यूटिफुल एज यू कैन. ओके, सो नाउ कमिंग बैक टू द सेशन, दिस इज अ रीकैप सेशन. जो हमने समर ब्रेक से पहले एक टॉपिक स्टार्ट किया था, प्रीफिक्स एंड सफिक्स, आई एम जस्ट गिविंग यू अ क्विक रीकैप. ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होगा, छोटा सा जल्दी से रीकैप देने वाली हूँ, देन आई गिव यू अ सपोर्टिंग वीडियो, उसमें से भी कुछ अच्छा सा मिल जाएगा आपको. एंड देन टुमारो विल स्टार्ट विद द एक्सरसाइजेज. और हम टीचर्स अभी जब आपके पास नोटबुक्स और बुक्स नहीं है, वी आर ट्राइंग की राइटिंग पोर्शन कम से कम हो, अगर होता है प्लीज़ नोट इट डाउन इन योर रफ नोटबुक्स. ओके, सो प्रीफिक्स एंड सफिक्स. बिफोर दिस आई वुड लाइक टू टॉक अबाउट द रूट वर्ड. ओके, हमने ये तीनों डेफिनेशन आपकी नोटबुक में मैंने देखी हैं, यू हैव रिटन सम ऑफ यू. सो दीज थ्री डेफिनेशन आई हैव गिवन यू इन द अर्लियर सेशन. सम वर्ड्स आर देयर, हम बहुत से वर्ड्स यूज करते हैं इन इंग्लिश लैंग्वेज. सम वर्ड्स आर देयर विच आर यू नो डेवलप्ड फ्रॉम अदर रूट वर्ड. एक वर्ड के साथ कुछ आगे या पीछे कुछ लेटर्स ऐड करके हम एक नया वर्ड बनाते हैं विद अ डिफरेंट मीनिंग. सो दीज वर्ड्स, दिस वर्ड जिसको हमने बेसिकली यूज किया है उसके पीछे कुछ ऐड करना या आगे कुछ ऐड करना, लेकिन ये जो सेंटर वर्ड है दिस इज द रूट वर्ड जिसको हमने यूज किया है, दिस इज द बेसिक वर्ड. एंड इफ वी एड समथिंग बिफोर इट, अगर उससे पहले प्रीफिक्स, पहले कुछ हमने फिक्स कर दिया, कुछ लेटर्स फिक्स कर दिए, दैट इज कॉल्ड प्रीफिक्स. आगे अगर कुछ ऐड किया और नया मीनिंग बन गया है, अगर हमने उसके कुछ बाद में ऐड किया आफ्टर इट और फिर भी उसका मतलब चेंज हो गया, उसका मीनिंग बदल चुका है, इट हैज अ न्यू मीनिंग, दैट इज कॉल्ड अ सफिक्स. दोनों केसेस में एक नया वर्ड बनेगा जिसका मतलब उससे अलग होगा, रूट वर्ड का मीनिंग चेंज हो जाएगा. फॉर एग्जाम्पल आई गिव वन एग्जाम्पल फॉर बोथ. इफ आई से करेक्ट, ओके करेक्ट मेरा रूट वर्ड है, करेक्ट सही, आई एम एडिंग प्रीफिक्स इनकरेक्ट. इन मैंने ऐड किया एंड इट बिकेम इनकरेक्ट, ये क्या बन गया इनकरेक्ट गलत, उसका मतलब बदल चुका है स्पेलिंग, हमने उसके आगे कुछ ऐड किया है, मतलब हमने प्रीफिक्स ऐड किया है. करेक्ट का मतलब था सही, अब इनकरेक्ट का मतलब है सही नहीं है, गलत है. सो द मीनिंग ऑल्सो चेंजेस. नाउ विद दिस सिमिलर वर्ड, अगर मैं इसको इरेज करके आपको दिखाऊं, अगर मैं इसके साथ एक और ग्रुप ऑफ लेटर्स ऐड करती हूँ बाद में, एल वाई, और कैन बी एल टेक सम अदर वर्ड, इट कैन बी एल वाई ऑल्सो, और कुछ करेक्टली डू इट करेक्टली, और आई एल यूज दिस वर्ड. एक और एग्जाम्पल देना चाहूँगी सेम वर्ड से, नहीं सैड एंड एन ई एस एस नेस, इट इज जो ये प्रीफिक्स और सफिक्स होते हैं ना, ऑल ऑफ दीज हैव सर्टेन मीनिंग टू इट. कुछ एक मीनिंग्स होते हैं जो वो ऐड करते हैं उस वर्ड, सैड मतलब उदास, सैडनेस, नेस इज बेसिकली अ सफिक्स जो हमें बताता है स्टेट ऑफ बीइंग. स्टेट ऑफ बीइंग मतलब किसी स्टेट में होना. सैडनेस, सैड का मतलब है उदास, सैडनेस मींस उदासी, मतलब हम उस स्टेट में हैं. ओके सैडनेस, नाउ द मीनिंग चेंजेस, वी हैव एडेड अ सफिक्स आफ्टर सैड, दिस इज द रूट वर्ड, दिस इज द सफिक्स एंड सैडनेस इज द न्यू वर्ड. टॉकिंग अबाउट दिस वन, जो हमने इनकरेक्ट बनाया था उसके लिए मैं करेक्टली एल वाई भी ऐड कर सकती हूँ. एल वाई इज बेसिकली यूज टू टेल द एडवर्ब ऑफ मैनर कि कैसे हुआ है ये काम. यू हैव डन दिस करेक्टली, समटाइम्स वी यूज दिस फ्रेज लाइक दिस वर्ड, यू हैव डन इट करेक्टली और डू इट करेक्टली. ओके, सो दिस इज हाउ वी चेंज द वर्ड्स, वी मेक न्यू वर्ड्स by adding something before the root word or after the root word, that is called prefix and suffix. So you must have written the three definitions of prefix, suffix and root word. Now there are so many prefixes and suffixes, aapko sare nahi learn ho sakte ek saath, but you have to keep in mind the few prefixes and suffixes which come across again and again.
बहुत से ऐसे वर्ड्स हैं जो हम रूटीन में बहुत बार यूज करते हैं, लाइक दिस सैडनेस, हैप्पीनेस, फ्रेंडशिप, रिलेशनशिप, इनकरेक्ट हमने किया था तो इम्पेशेंट, इम्पोलाइट, रीगेन, रीबूट. सो दीज काइंड ऑफ प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस आई हैव जॉइंड अ सपोर्टिंग लिस्ट ऑफ प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस एंड आई विल टॉकिंग अबाउट दीज prefixes and suffixes in this video now and you must just go through it thoroughly. आप उसको ध्यान से सुनिए और फिर एक बार फिर से देखना that how these prefixes and suffixes change the meaning of the root word, the new word. कभी भी उसका like we don't have the same meaning of the new word and the root word. Root word में कुछ भी add किया तो वो change हो जाता है. So this was about the board session. I'll be giving description of some prefixes and suffixes. So students, as you can see on your screen, there are few common examples of prefix and suffix. If you focus on the screen on the top section, prefix, base word which is root word, and suffix. Two base words are taken as example here, help and place. Prefix is added un and re, suffixes are full and able. So we are talking here basically about the prefixes and suffixes which we use commonly, like which come across in the language commonly. So if you focus on the top section, help jo root word hai uske liye humne prefix use kiya hai un, aur uska hi jo suffix hai that is full, unhelpful. जो रूट वर्ड है हेल्प उसका मीनिंग चेंज हो चुका है बिकॉज हमने उसमें प्रीफिक्स ऐड किया है यू एन अन एंड एफ यू एल फुल. अन बेसिकली रेफर्स टू नेगेटिविटी लाइक नॉट, जो आप नीचे देख सकते हैं. आई एक्सप्लेन दीज ऑल्सो. अन का मतलब है नॉट, फुल मीन्स फुल ऑफ किसी चीज़ से फुलफिल्ड. सो मतलब अनहेल्पफुल मीन्स जो हेल्प नहीं करता हो या करने लायक नहीं हो, अनहेल्पफुल. ठीक है ना, जो नेगेटिव में जा रहा है. देन इफ़ यू सी द नेक्स्ट रूट वर्ड प्लेस, उसके लिए प्रीफिक्स ऐड किया है री और सफिक्स है एबल, रीप्लेसेबल. ओके, री का मतलब है यहाँ पे री जो प्रीफिक्स होता है उसका मतलब होता है दोबारा से. सो री मीन्स अगेन दोबारा, लाइक री यूजेबल, रीप्लेसेबल एज रिटन हियर, रीकनेक्टेड. सो री मीन्स फिर से एक बार, री जो प्रीफिक्स है उसका मतलब ये है. नाउ लेट अस फोकस ऑन द कॉमन प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस व्हिच वी यूज. एज यू कैन सी ऑन द लेफ्ट हैंड साइड देयर आर सम प्रीफिक्सेस गिवन, री, अन, डिस, प्री एंड मिस. आई हैव टोल्ड यू द मीनिंग ऑफ री, दैट मीन्स अगेन. उसका एग्जाम्पल दिया है रीप्ले. Replay means to play again, मतलब हमें फिर से play करना है. So when we want something to be done again, so re prefix defines that. Un, dis, दोनों का ही मतलब है not. Disappointed, uncomfortable, disappeared. So जो भी चीज़ हम ना लगाना चाहते हैं कि ये चीज़ नहीं है, so we use prefix dis basically or un. And more prefixes are there for this, like to show negativity. So now, pre means before. जैसे हमने prefix, the similar prefix is added in the word prefix only. Pre means before, किसी चीज़ से पहले, preview. Okay? Then miss refers to wrong, misplaced, misunderstood, mistaken. Now let us have a look on the suffixes. Er, er, est, full, less, able, again er, er. So we have so many suffixes around there, so we'll discuss these common suffixes and you can get so many more in your grammar book. Okay, so there are certain examples given. Er refers to more, like faster, sweeter. When we compare something, this is also what we call the comparative degrees when we use, like she is taller, shorter, heavier, like this. Est, जब हम सुपरलेटिव डिग्री में बोलते हैं मोस्ट, सबसे ज़्यादा, लाइक फुलेस्ट, स्मॉलेस्ट, ग्रेटेस्ट, लाइक दिस. फुल ऑफ, लेस मीन्स विदाउट, किसी चीज़ के बिना, हेल्पलेस,
जॉबलेस, फेथलेस और समथिंग लाइक दैट. एबल मीन्स किसी चीज़ को कर पाना, वॉशेबल, ड्यूरेबल. ओके एंड अगेन आर लाइक वी यूज प्लेयर, सिंगर, डांसर. सो दीज आर सर्टेन एग्जाम्पल्स ऑफ प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस. यू कैन हैव मच मैनी मोर एग्जाम्पल्स इन योर ग्रामर बुक. सो वेन एवर यू गेट योर बुक्स बैक, गो थ्रू दिस. एंड नाउ वील बी डूइंग सम एक्सरसाइजेज टुमोरो. सो दिस इज़ द एंड ऑफ द सेशन फ्रॉम माई साइड. थैंक यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय.